राधे राधे श्री हरिदास भक्तों। आज हम आपको मिलाएंगे कान्हा जी के प्यारे से भक्त के साथ। वो है हमारा जी मिट्ठू। ये देखिए किस तरह कान्हा जी की बांसुरी के पास बैठा हुआ है। और देखिए जब हम बात करें तो किस तरह हमें डांट रहा है कि चलो जहाँ पर कान्हा जी की वीडियो मत बनाओ, क्योंकि जो कान्हा जी का सबसे ज़्यादा अनोखा भक्त है। हाँ हाँ, हम तुम्हारे कान्हा जी को नहीं ले रहे। हाँ हाँ, हम जा रहे हैं, वीडियो नहीं बना रहे। हम हमें छुप कर वीडियो बनानी पड़ेगी इसकी, क्योंकि जिसके कान्हा जी और जो देखिए जिसके छोटे से गोपाल जी है यहीं पर बैठा हुआ है। और जो देखिए देखिए मैंने हाथ लगा रही हूँ गोपाल जी को, जैसे डांट रहा है मुझे। ये ले लूँ लड्डू गोपाल जी की बांसुरी? ले लूँ इसे? ले लूँ इसे? नहीं लूँ? ये ले लूँ लड्डू गोपाल जी का? ले लूँ मुफ्त ले लूँ? नहीं लूँ इसे भी। ये तुम्हारे वाले कान्हा जी हैं। ये देखिए ये तुम्हारे कान्हा जी, देखिए किस तरह हमें डांट रहा है। जिसके प्यारे से कान्हा जी है और जो कान्हा जी को बहुत ज़्यादा प्यार करता है, क्योंकि कान्हा जी भी पशुओं से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। इसी तरह जे भी हमारा मिट्टू है जो कान्हा जी का दास बन चुका है। कलयुग का जो अनोखा भक्त है जो कान्हा जी की इतनी भक्ति करता है। जी आपके कान्हा जी है, आपके प्यारे कान्हा जी है। आप कान्हा जी को कहो वो हमसे भी मिल ले आकर। कहेंगे ना आप कान्हा जी से? अपने कान्हा जी से कहो कि वो हमें भी दर्शन दे। कहो, कह दो अपने कान्हा जी से कि वो हमें भी दर्शन दे दे। नहीं कहोगे अपने कान्हा जी से? क्यों नहीं कहोगे? आपके कान्हा जी दोस्त हैं। हमें भी हमारे प्रभु के दर्शन करा दो, हमें भी हमारे प्रभु से मिला दो हमें भी मिला दो। हम तुम्हें खाने को अच्छे अच्छे पकवान देंगे, हमें भी हमारे प्रभु से मिला दो। राधे राधे, हमें भी राधे राधे नाम जपना सिखा दो हमें भी अपनी इतनी भक्ति सिखा दो कान्हा जी की। हमें भी कान्हा जी की इतनी भक्ति सिखा दो, हम इनका दास बना दो, हमें भी बना दो इनका भक्त। सिखा दो हमें भी इतनी भक्ति प्यारे दोस्त, सिखा दो। सिखाओगे ना हमें इतनी भक्ति? सभी को बोलो राम राम, राम राम बोल दो। राम राम नहीं बोलते तुम, राधे राधे बोलते हो। नहीं बोलोगे? किसी को नहीं बताओगे राधे राधे कैसे बोलते हैं? बताओ सभी को कैसे बोलते हैं राधे राधे। ऐसे बोलते हैं राधे राधे। कान्हा जी के पास बैठते हैं, उन्हीं को देखते जाते हैं, अपने आप राधे राधे बोलते हैं हम। तो बताओ सभी को कैसे बोलते हैं हम राधे राधे। चलो कान्हा जी को जहाँ पे किस कर दो, जहाँ पर कान्हा जी को किस करके उठाओ। दिखाओ सभी को कैसे कान्हा जी को हम लाडू करते हैं, कैसे कान्हा जी को प्यार करते हैं हमें बताना। दिखाओ सभी को कैसे करते हैं कान्हा जी को प्यार, दिखा दो सभी को। नहीं बताओगे सभी को? गुस्सा हो सभी से? ओ इतना गुस्सा हो। जी आपके वाले कान्हा जी है, जी आपके कान्हा जी की सुंदर सुंदर माला है। गुस्सा हो रहे हो? चलो हम जा रहे हैं, बाय बाय। राधे राधे कर दो एक बार सभी को। कान्हा जी को कर दो राधे राधे, कर दो कान्हा जी को राधे राधे, कर दो मिट्टू राधे राधे कान्हा जी को। ओ देखो कान्हा जी को कर रहा है लाडू लाडू, छुप छुप कर लड्डू करता है कान्हा जी को। राधे राधे, बाय बाय मिट्टू, बाय बाय। जा रहे हैं हम तुम्हारे कान्हा जी से दूर। चले हम कान्हा जी को, तुम कान्हा जी के साथ रहो, हम जा रहे हैं, बाय बाय। राधे राधे।